चेक। ठीक ठीक। यहाँ दर्द आता है? हाँ, इस पे ये कंधा उठाते थे, हम तो अभी से ही उनको हल्का लगने लगा। चलिए सीधे चेक दूंगा। ठीक। नहीं गर्दन के पीछे रखिए। ठीक है, बिल्कुल ढीला। गर्दन रखिए, बिल्कुल ढीले छोड़ेंगे, बिल्कुल ढीला। एल्बो दीजिए, बिल्कुल ढीले छोड़ेंगे, बिल्कुल ढीले छोड़ो। लो छोड़ो, ढीले छोड़ो।